होली और राधा कृष्ण की रंगीन प्रेम कहानी। नमस्ते दोस्तों, मैं गुंजा और आज होली के इस खास मौके पर मैं आपको एक स्पेशल कहानी सुनाने वाली हूँ। जब भी होली आती है, मेरे किचन की दीवारों पर भी रंग लग जाते हैं और मन में राधा कृष्ण के भजन गूंजने लगते हैं। क्या आप जानते हैं कि होली का त्योहार राधा कृष्ण के प्यार से कितना जुड़ा है? आज इसी कलरफुल लव स्टोरी की बात करेंगे, जो सिर्फ एक रोमांस नहीं है, बल्कि भक्ति और आध्यात्मिकता का सबसे वाइब्रेंट एग्जाम्पल है। चलो इन रंगों के साथ थोड़ा डाइव करते हैं और देखते हैं कि होली और राधा कृष्ण का कनेक्शन क्या है। मेरे घर में होली की तैयारियां शुरू होती हैं और बच्चे कृष्ण की रंगीली स्टोरी सुनने के लिए मचल जाते हैं। कृष्ण का जन्म मथुरा में हुआ था, पर बचपन वृंदावन में बीता और वहीं से होली का यह रंगीला त्योहार शुरू हुआ। जानते हैं, कृष्ण बचपन से ही बड़े नौटी थे। होली के दिन वो ब्रज की गलियों में गोपियों और राधा पर रंग और पिचकारी के साथ हमला करते थे। वो अपनी गैंग के साथ छिपकर बैठते और जैसे ही कोई गोपी पानी भरने जाती, उस पर रंग फेंक देते। और ये मस्ती आज भी होली का मेन अट्रैक्शन है। कृष्ण बस एक प्लेफुल बच्चे नहीं थे, उनकी इन मस्तियों के पीछे एक गहरा मैसेज था। होली के रंग हमें सिखाते हैं कि जिंदगी में सारे भेदभाव, जात पात, अमीर गरीब की बैरियर्स को भूलकर एक हो जाओ। कृष्ण होली के रंगों से यही समानता का संदेश देते थे। अब बात करते हैं राधा जी की। देखो, राधा जी वृंदावन की एक सी गोपी थी, बिल्कुल मेरी तरह, जैसे मैं एक नॉर्मल सी हाउसवाइफ हूँ। लेकिन होली के दिन राधा कृष्ण का रोमांस पूरे ब्रज में फेमस था। जब मैं होली पर अपने हस्बैंड के साथ रंग खेलती हूँ, तो सोचती हूँ राधा और कृष्ण का होली सेलिब्रेशन कितना मैजिकल रहा होगा। उनकी होली में प्यार, शरारत और भक्ति का अनोखा मिश्रण था। कहते हैं कि कृष्ण होली के दिन राधा को पूरी तरह से रंग में रंग देते थे और राधा भी पीछे नहीं रहती थी। आज भी होली पर लाल, पीले, नीले रंग जब हम एक दूसरे पर लगाते हैं, तो वो राधा कृष्ण के डिवाइन कनेक्शन का प्रतीक है। ये शो करता है कि प्यार में सारे डिफरेंसेस मिट जाते हैं, जैसे होली के रंग में सब एक जैसे हो जाते हैं। जब हम अपने ईगो को छोड़कर रंगों में डूब जाते हैं, तब रियल आनंद मिलता है। होली और रासलीला दोनों कृष्ण की लाइफ के कलरफुल सेलिब्रेशंस हैं। जब मैं फेस्टिवल के समय विलेज जाती हूँ, तो वहाँ होली के साथ साथ रासलीला भी होती है। वृंदावन में आज भी होली के दिन रंगों की रासलीला होती है, जहाँ कृष्ण के भक्त गोपियों की तरह रंग और भक्ति में डूब जाते हैं। दोस्तों, होली की रासलीला सिर्फ एक फन एक्टिविटी नहीं है। होली का हर रंग एक स्पिरिचुअल मीनिंग रखता है। लाल प्यार और भक्ति का, पीला ज्ञान का, नीला कृष्ण के रंग का और हरा प्रकृति और जीवन का। जैसे होली में सारे रंग मिलकर एक खूबसूरत पिक्चर बनाते हैं, वैसे ही राधा और कृष्ण का प्रेम डिवाइन हार्मनी का परफेक्ट एग्जाम्पल है। मेरे लिए होली राधा कृष्ण के प्रेम का सबसे वाइब्रेंट सेलिब्रेशन है, जहां हम सब एक दूसरे को रंग लगाकर कहते हैं, बुरा ना मानो, होली है, यानी सारे गिले शिकवे भूलकर प्यार और मैत्री से रहो। जब मैं होली के बाद अपने कलरफुल घर को साफ करती हूँ, तब राधा कृष्ण की प्रेम कहानी मुझे एक गहरा लाइफ लेसन देती है। होली सिखाती है कि हर डार्क फेज के बाद रंगीन दिन आते हैं, जैसे होलिका दहन के बाद रंगों का त्योहार। राधा कृष्ण की प्रेम कहानी होली के रंगों की तरह हमें सिखाती है कि ट्रू प्रेम में सरेंडर होना पड़ता है। जैसे हम होली पर पूरी तरह रंग में डूब जाते हैं, वैसे ही जीवन में भी कभी कभी पूरी तरह से सरेंडर करना पड़ता है। होली का हर रंग हमें राधा कृष्ण के प्रेम का कोई न कोई एस्पेक्ट सिखाता है। पिचकारी का पानी शुद्धि का प्रतीक है,
जिससे हम अपने नेगेटिव फीलिंग्स को धो देते हैं। गुलाल हमें याद दिलाता है कि जीवन में रंग और खुशियाँ बिखेरते रहना चाहिए, जैसे राधा कृष्ण ने अपने प्रेम से पूरे ब्रज को रंग दिया था। दोस्तों, इस होली जब आप रंग खेलो तो राधा कृष्ण के प्रेम को याद करना। जैसे मैं अपने फैमिली के साथ होली मनाती हूँ और सबके चेहरे पर रंग लगाती हूँ, वैसे ही आप भी इस होली प्रेम और भाईचारे के रंग फैलाएं। आज हमने देखा कि होली सिर्फ एक फेस्टिवल नहीं है, ये राधा कृष्ण के प्रेम की सेलिब्रेशन है, जहाँ भेदभाव मिटते हैं, प्रेम और भक्ति के रंग छाते हैं और हम सब एक हो जाते हैं। थैंक यू मेरी इस कलरफुल स्टोरी को सुनने के लिए। अगर आपको ये पसंद आई हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करो। इस होली सबको रंग लगाना और याद रखना, बुरा ना मानो, होली है। जय श्री राधे कृष्ण और हैप्पी होली।